नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू बालाजी एजुकेशन पॉइंट। दोस्तों जिमें के थोनू पता है मॉक टेस्ट सीरीज शुरू की है जिस दे विच 10 मॉक टेस्ट कंप्लीट सॉल्व करवाने हैं। देखो मेन बेनिफिट इस दा की है, इस दे नाल थोनू पता लग जूगा पेपर नू किवें सॉल्व करीदा, कित्थों आपां ने टाइम सेव करना है, क्योंकि जदों 10 मॉक टेस्ट सॉल्व करांगे तां जिन्ना भी आपां पिछे पढ़ के आए आ उह सारी आपणी रिविजन हो जूगी। ਤਾਂ ਇਸਦਾ ਮੇਨ ਬੈਨੀਫਿਟ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕੋਲੇ ਇਹ ਰਹੂਗਾ ਵੀ ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਰਿਵੀਜ਼ਨ ਹੋ ਜੂਗੀ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੋਰਟ ਟ੍ਰਿਕਸ ਪਤਾ ਲੱਗਣਗੇ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਹੜਾ ਕੁਐਸਚਨ ਟਾਈਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੈਂਦਾ, ਕਿਹੜਾ ਕੁਐਸਚਨ ਆਪਣਾ ਟਾਈਮ ਸੇਵ ਕਰਦਾ, ਤਾਂ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਆਪਾਂ ਪੜਾਂਗੇ। ਮੇਨ ਮੋਟਿਵ ਸਾਡਾ ਇਹੀ ਸੀ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਰਿਵੀਜ਼ਨ ਕਰਵਾਉਣੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਰਿਵੀਜ਼ਨ ਲਈ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸੀਰੀਜ਼ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਤੇ ਦੋਸਤੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾ ਮੌਕ ਟੈਸਟ ਦਿੱਤਾ, ਪਹਿਲਾ ਮੌਕ ਟੈਸਟ ਅਸੀਂ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਬੋਰਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੁਐਸਚਨ ਨਹੀਂ ਲਿਖੂੰਗਾ, ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਥੋੜਾ ਟਾਈਮ ਵੇਸਟ ਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਵਾਉਂਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਮੌਕ ਟੈਸਟ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਿੰਟ ਕਢਵਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈਣਾ, ਉਹਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਣਾ, ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਜਾਣਾ ਵੀ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਮੈਂ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਬੋਰਡ ਤੇ ਲਿਖੂੰਗਾ ਤੇ ਫੇਰ ਸੋਲਵ ਕਰਵਾਉਂਗਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਟਾਈਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗੂਗਾ ਤੇ ਉਨੀ ਮੈਨੂੰ ਐਕਸਪਲੇਨੇਸ਼ਨ ਕਢਵਾਉਣੀ ਪਊਗੀ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਪ੍ਰੋਪਰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦਾ ਕਰਦਾ ਸਮਝਾਉਂਦਾ ਜਾਊਂਗਾ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਦੋਸਤੋ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਪਹਿਲਾ ਕੁਐਸਚਨ 81-82 ਰੀਜ਼ਨਿੰਗ ਦਾ, ਇਨਾ ਫੈਮਿਲੀ ਆਫ 7 ਮੈਂਬਰਸ ਏ ਬੀ ਸੀ ਡੀ ਈ ਐਫ ਜੀ, ਬੀ ਇਜ ਸਨ ਆਫ ਸੀ। ਦੇਖੋ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ, ਬੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਨ ਹੈ ਸੀ ਦਾ, ਬੀ ਸਨ ਆਫ ਸੀ, ਬਲੱਡ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਦਾ ਕੁਐਸਚਨ ਆਪਾਂ ਪੜਿਆ ਸੀ, ਬੀ ਸਨ ਆਫ ਸੀ ਬਟ ਸੀ ਇਜ ਨੋਟ ਮਦਰ ਆਫ ਹਿਮ, ਬਟ ਸੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੀ ਮਦਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਸੀ ਜੇ ਮਦਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਤਾਂ ਸੀ ਕੀ ਹੋਊਗਾ, ਫਾਦਰ। ਬੀ ਜਵਾਕ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਮੰਮੀ ਹੈ, ਡੈਡੀ ਹੋਊਗੀ। ਹੁਣ ਉਹਦੀ ਮੰਮੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸੀ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਦਾ ਫਾਦਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਨੈਕਸਟ ਦੋਸਤੋ ਕਹਿੰਦਾ ਏ ਐਂਡ ਸੀ ਆਰ ਮੈਰਿਡ ਕਪਲ, ਏ ਤੇ ਸੀ ਇਹ ਕੀ ਨੇ, ਮੈਰਿਡ ਕਪਲ। ਜੇ ਸੀ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੈ ਤਾਂ ਏ ਕੀ ਹੋ ਗਈ, ਨੈਗੇਟਿਵ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਆਪਾਂ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਮੇਲ ਹੀ ਲਗਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਨੈਗੇਟਿਵ ਫੀਮੇਲ ਲਈ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ, ਨੈਕਸਟ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਦੋਸਤੋ, ਇਜ਼ ਬ੍ਰਦਰ ਆਫ ਸੀ, ਈ ਬ੍ਰਦਰ ਹੈ ਸੀ ਦਾ, ਇਜ਼ ਬ੍ਰਦਰ ਆਫ ਸੀ। ਡੀ ਇਜ਼ ਡੋਟਰ ਆਫ ਏ, ਡੀ ਏ ਦੀ ਡੋਟਰ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਇਸ ਦੀ ਸਿਸਟਰ ਹੋ ਗਈ, ਏ ਦੀ ਡੋਟਰ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਏ ਤੇ ਸੀ ਦੇ ਜਵਾਕ ਹੋ ਗਏ ਇਹ। ਐਫ ਇਜ਼ ਬ੍ਰਦਰ ਆਫ ਬੀ, ਐਫ ਬ੍ਰਦਰ ਹੈ ਬੀ ਦਾ, ਐਫ ਬ੍ਰਦਰ ਹੋ ਗਿਆ ਬੀ ਦਾ। ਜੀ ਇਜ਼ ਓਨਲੀ ਸਨ ਇਨ ਲਾ ਆਫ ਸੀ, ਜੀ ਇਜ਼ ਓਨਲੀ ਸਨ ਇਨ ਲਾ ਆਫ, ਜੀ ਇਜ਼ ਓਨਲੀ ਸਨ ਇਨ ਲਾ ਆਫ ਸੀ, ਸੀ ਦਾ ਓਨਲੀ ਸਨ ਇਨ ਲਾ, ਸੀ ਦਾ ਓਨਲੀ ਸਨ ਇਨ ਲਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਦੋਸਤੋ, ਸੀ ਦੀ ਕੁੜੀ ਦਾ ਘਰ ਵਾਲਾ, ਸੀ ਦੀ ਇੱਕੋ ਹੀ ਕੁੜੀ ਹੈ, ਦੇਖੋ ਸੀ ਦੀ ਇੱਕੋ ਹੀ ਕੁੜੀ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਘਰ ਵਾਲਾ ਸਨ ਇਨ ਲਾ, ਉਹਦਾ ਘਰ ਵਾਲਾ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਨ ਇਨ ਲਾ। ਤਾਂ ਡੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕੌਣ ਵਿਆਹਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਡੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕੌਣ ਵਿਆਹਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ, ਜੀ, ਡੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕੌਣ ਵਿਆਹਿਆ ਹੋਇਆ, ਜੀ, ਜੀ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਨ ਇਨ ਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿਸਦਾ, ਸੀ ਦਾ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਆਹ ਕੀ ਬਣ ਗਈ ਡਾਇਗਰਾਮ, ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਸਾਰੀ ਡਾਇਗਰਾਮ ਬਣ ਗਈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੋ ਕੁਐਸਚਨ ਨੇ ਐਫ ਵਿਦ ਏ, ਐਫ ਦਾ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਦੱਸਣਾ। ਦੋਸਤੋ ਕਈ ਬੱਚੇ ਇਸ 'ਚ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਐਫ ਨੂੰ ਏ ਦੇ ਨਾਲ ਦੱਸੀਏ ਜਾਂ ਏ ਨੂੰ ਐਫ ਨਾਲ, ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਪਹਿਲਾਂ ਕਹਿੰਦੇ, ਦੇਖੋ ਐਫ ਵਿਦ ਏ ਮਤਲਬ ਐਫ ਕੀ ਲੱਗਿਆ ਏ ਦਾ, ਐਫ ਕੀ ਲੱਗਿਆ ਏ ਦਾ, 81 ਦਾ ਆਨਸਰ ਕੀ ਆ ਗਿਆ, ਸਨ, ਐਫ ਕੀ ਲੱਗਿਆ ਏ ਦਾ, ਸਨ। ਜੇ ਪੁੱਛ ਲੈਂਦਾ ਏ ਵਿਦ ਐਫ, ਏ ਕੀ ਲੱਗੀ ਐਫ ਦੀ, ਮਦਰ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਦੋਸਤੋ, ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਆਫ ਡੀ ਵਿਦ ਈ, ਡੀ ਦਾ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਦੱਸੋ ਈ ਨਾਲ, ਡੀ ਦਾ ਈ ਨਾਲ, ਈ ਦੇ ਭਰਾ ਦੀ ਕੁੜੀ, ਈ ਦੇ ਭਰਾ ਦੀ ਕੁੜੀ, ਭਰਾ ਦੀ ਕੁੜੀ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਦੋਸਤੋ, ਨੀਸ, ਭਰਾ ਦੀ ਕੁੜੀ ਕੀ ਲੱਗੀ, ਨੀਸ। ਤਾਂ 81 ਦਾ ਆਨਸਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਕੀ ਆ ਗਿਆ, ਸਨ, 82 ਦਾ ਆਨਸਰ ਕੀ ਆ ਗਿਆ, ਨੀਸ। ਇਹ ਸੀ ਦੋਸਤੋ 81 ਤੇ 82 ਨੰਬਰ ਕੁਐਸਚਨ, ਆਪਾਂ ਬਲੱਡ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰਾ ਕਨਸੈਪਟ ਇਹ ਪੜਿਆ ਸੀ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਅਗਲੇ ਕੁਐਸਚਨ 83 ਨੰਬਰ ਤੇ। ਮੇਨ ਮੋਟਿਵ ਇਹੀ ਹੈ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰੀ ਰਿਵੀਜ਼ਨ ਹੋ ਜੇ ਤੇ ਬੇਸਿਕ ਲੈਵਲ ਤੋਂ ਹਾਈ ਲੈਵਲ ਤੱਕ ਹਰ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਕੁਐਸਚਨ ਸੋਲਵ ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ 10 ਮੌਕ ਟੈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਕੋਈ ਮੌਕ ਟੈਸਟ ਹੋ ਸਕਦਾ ਥੋੜਾ ਈਜ਼ੀ ਲੈਵਲ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਨੈਕਸਟ ਮੌਕ ਟੈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈਵਲ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਕਰ ਦਾਂਗੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਬੇਸ ਬਣਾ ਦਾਂਗੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ 10 ਮੌਕ ਟੈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਦੋਸਤੋ 83 ਨੰਬਰ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਏ ਸਟਾਰਟ ਵਾਕਿੰਗ ਆਫਟਰ ਸਨਰਾਈਜ਼, ਏ ਸਟਾਰਟ ਵਾਕਿੰਗ ਆਫਟਰ ਸਨਰਾਈਜ਼ ਐਂਡ ਹਿਸ ਸ਼ੈਡੋ ਇਜ਼ ਫਾਲਿੰਗ ਜਸਟ ਬਿਹਾਈਂਡ ਹਿਮ। ਹੁਣ ਦੋਸਤੋ ਆਪਾਂ ਪੜਿਆ ਸੀ ਇਹ ਸ਼ੈਡੋ ਵਾਲਾ ਕਨਸੈਪਟ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਨਰਾਈਜ਼ ਮੋਰਨਿੰਗ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਸੂਰਜ ਕਿੱਥੇ ਹੁੰਦਾ, ਮੋਰਨਿੰਗ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਸੂਰਜ ਕਿੱਥੇ ਹੁੰਦਾ, ਈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਈਸਟ, ਵੈਸਟ, ਨੌਰਥ, ਸਾਊਥ, ਮੋਰਨਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੂਰਜ ਕਿੱਥੇ ਹੁੰਦਾ, ਈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਉਹਦੀ ਸ਼ੈਡੋ ਕੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਬਿਹਾਈਂਡ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਪਰਸਨ ਆ ਉਹ ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੋਊਗਾ, ਕੋਈ ਪਰਸਨ ਹੈ ਉਹ ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੋਊਗਾ, ਈਸਟ ਵੱਲ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੋਊਗਾ। ਦੇਖੋ ਜਦੋਂ ਪਰਸਨ ਈਸਟ ਵੱਲ ਜਾਊਗਾ ਉਹਦੀ ਸ਼ੈਡੋ ਕਿੱਥੇ ਬਣੂਗੀ, ਉਹਦੀਆਂ ਰੇਜ ਆਣਗੀਆਂ, ਉਹਦੀ ਸ਼ੈਡੋ ਪਿੱਛੇ ਬਣੂਗੀ, ਉਹਦੀ ਸ਼ੈਡੋ ਕਿੱਥੇ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ, ਬਿਹਾਈਂਡ। ਆਪਾਂ ਨੇ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਟੋਪਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜਿਆ ਸੀ
मॉर्निंग दे टाइम ते जदों बिहाइंड शैडो बने मतलब ओदा फेस किधर वाल है ईस्ट वाल मतलब ओ ईस्ट वाल जा रहे है ओ ईस्ट वाल जा रहे है उन्होंने की कहा आफ्टर सम डिस्टेंस ही टर्न राइट पहला ओ राइट टर्न ले गया देखो ईस्ट वाल जा रहे राइट टर्न ले गया राइट टर्न मतलब क्लॉकवाइज राइट टर्न मतलब क्लॉकवाइज एंड आफ्टर वॉकिंग सम डिस्टेंस अगेन ही टर्न लेफ्ट उस तो बाद उन्होंने लेफ्ट टर्न ले लिया मतलब एंटी क्लॉकवाइज एक बार राइट टर्न लिया एक बार की लिया लेफ्ट टर्न इन विच डायरेक्शन ही इज गोइंग नाउ हुनो केडी डायरेक्शन से जा रहे हैं दोस्तों ईस्ट डायरेक्शन में क्योंकि इधरले पासे अपने को एक डायरेक्शन होती है ईस्ट डायरेक्शन होती है तो आपने को की आ गया आंसर ए जे थोनू शैडो वाला कांसेप्ट क्लियर सी है ता सॉल्व होना सी ये सारा आपा शैडो वाले क्वेश्चन कांसेप्ट दे विच पढ़िया सीगा मॉर्निंग दे टाइम ते जे शैडो बिहाइंड होवे ता ओदा फेस किधर हुंदा ईस्ट वाल जे फ्रंट होवे ओदा फेस किधर वाल हुंदा वेस्ट वाल ਇਦਾਂ ਹੀ ਲੈਫਟ ਰਾਈਟ ਵਾਲਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਪੜਿਆ ਸੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਦੋਸਤੋ 83 ਨੰਬਰ ਕੁਐਸਚਨ ਨੈਕਸਟ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ 84 ਕੁਐਸਚਨ ਤੇ ਨੰਬਰ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਅੰਜਲੀ ਸਕੂਲ ਬੱਸ ਇਜ਼ ਫੇਸਿੰਗ ਨਾਰਥ ਵੈਨਿਟਰੀਕੀ ਸਕੂਲ ਅੰਜਲੀ ਦੀ ਬੱਸ ਨਾਰਥ ਕੰਨੀ ਫੇਸ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਉਹ ਸਕੂਲ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਜਦੋਂ ਸਕੂਲ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਆਫਟਰ ਅੰਜਲੀਜ਼ ਹੋਮ ਇਟ ਟਵਾਈਸ ਟੇਕ ਰਾਈਟ ਟਰਨ ਐਂਡ ਲੈਫਟ ਟਰਨ ਬਿਫੋਰ ਰੀਚਿੰਗ ਸਕੂਲ ਦੇਖੋ ਇਸ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਸੋਲਵ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਦੋਸਤੋ ਅੰਜਲੀ ਆਪਣੇ ਘਰੋਂ ਚੱਲੀ ਘਰ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿਹੜੀ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਚੱਲੀ ਮੰਨ ਲਓ ਮੈਨੇ ਉੱਪਰ ਨੂੰ ਚਲਾ ਘਰ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿਹੜੀ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਚੱਲੀ ਮੈਨੇ ਉੱਪਰਲੀ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਚਲਾਤਾ ਦੋ ਵਾਰੀ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਰਾਈਟ ਟਰਨ ਲਿਆ ਦੇਖੋ ਪਹਿਲਾਂ ਰਾਈਟ ਟਰਨ ਲਿਆ ਫਿਰ ਰਾਈਟ ਟਰਨ ਲਿਆ ਦੋ ਵਾਰੀ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਰਾਈਟ ਟਰਨ ਲਿਆ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉਹਨੇ ਕੀ ਲਿਆ ਲੈਫਟ ਟਰਨ ਲਿਆ ਦੋ ਵਾਰੀ ਰਾਈਟ ਟਰਨ ਲੈ ਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕੀ ਲਿਆ ਲੈਫਟ ਟਰਨ ਲਿਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਸਕੂਲ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਤੇ ਉਹਦਾ ਸਕੂਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਕੂਲ ਦੇ ਉਹਦੀ ਬੱਸ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸਕੂਲ ਦੇ ਬਾਹਰ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਤੇ ਕਿਹੜੀ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਬੱਸ ਦਾ ਫੇਸ ਕਿੱਧਰ ਵੱਲ ਹੈ ਨਾਰਥ ਵੱਲ ਮਤਲਬ ਦੋਸਤੋ ਆਹ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਕਿਹੜੀ ਆ ਗਈ ਨਾਰਥ ਆ ਗਈ ਤਾਂ ਬਾਕੀ ਦੀਆਂ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨਾਂ ਮੈਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਣਾਉਣੀਆਂ ਸਿਖਾਈਆਂ ਸੀ ਵੀ ਜੇ ਆਹ ਨਾਰਥ ਹੈ ਨਾਰਥ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੀ ਕੀ ਆਊਗੀ ਸਾਊਥ ਨਾਰਥ ਤੋਂ ਕਲੋਕਵਾਈਜ਼ ਕੀ ਆਊਗੀ ਈਸਟ ਈਸਟ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੀ ਕੀ ਆਊਗੀ ਵੈਸਟ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਅੰਜਲੀ ਦੀ ਬੱਸ ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਹੋਈ ਸੀ ਅੰਜਲੀ ਦੀ ਬੱਸ ਨੇ ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਸੀ ਦੋਸਤੋ ਵੈਸਟ ਵੱਲ ਕੀ ਆਨਸਰ ਆ ਗਿਆ ਵੈਸਟ ਵੱਲ ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਕੀ ਮੈਂ ਸੋਲਵ ਕੀਤਾ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਚਲਾ ਕੇ ਦੋ ਵਾਰੀ ਰਾਈਟ ਟਰਨ ਲਿਆ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਲੈਫਟ ਟਰਨ ਲਿਆ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਫਾਈਨਲ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਆ ਨਾਰਥ ਹੈ ਨਾਰਥ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕੀ ਬਣਾ ਲੈਣੀਆਂ ਨੇ ਬਾਕੀ ਦੀਆਂ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਆ ਗਈ ਦੀ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਕਿਹੜੀ ਸੀ ਵੈਸਟ ਵੱਲ ਸੀ ਇਹ ਸੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 84 ਨੰਬਰ ਕੁਐਸਚਨ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਟ੍ਰਿਕੀ ਕੁਐਸਚਨ ਆਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਬੇਸ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਤਾਂ ਕੁਐਸਚਨਸ ਬਿਲਕੁਲ ਈਜ਼ੀ ਹੋਣ ਲੱਗਣਗੇ ਜੇ ਬੇਸ ਨਹੀਂ ਕਲੀਅਰ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜੀ ਦਿੱਕਤ ਆਊਗੀ ਇਦਾਂ ਦੇ ਕੁਐਸਚਨ ਆਪਾਂ ਆਪਣੀ ਪੀਡੀਐਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸਾਈਨਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋਲਵ ਕਰੇ ਸੀਗੇ ਨੈਕਸਟ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਦੋਸਤੋ 85 ਨੰਬਰ ਕੁਐਸਚਨ 85 ਨੰਬਰ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁਆਇੰਟਿੰਗ ਟੁਵਰਡਸ ਅ ਫੋਟੋਗ੍ਰਾਫ ਵਿਨੋਦ ਸੈਡ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਦ ਡਾਟਰ ਆਫ ਓਨਲੀ ਡਾਟਰ ਆਫ ਮਾਈ ਵਾਈਫਸ ਮਦਰ ਹੁਣ ਦੋਸਤੋ ਇਸ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਮੈਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਾਇਆ ਸੀ ਬੋਲ ਕੇ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਦੇਖੋ ਕਹਿੰਦਾ ਮਾਈ ਵਾਈਫ ਮਦਰ ਮੇਰੇ ਵਾਈਫ ਦੀ ਮੰਮੀ ਕੌਣ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵਿਨੋਦ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਵਾਈਫ ਦੀ ਮੰਮੀ ਮਤਲਬ ਮੇਰੀ ਸੱਸ ਦੀ ਓਨਲੀ ਕੁੜੀ ਮੇਰੀ ਸੱਸ ਦੀ ਓਨਲੀ ਕੁੜੀ ਦੋਸਤੋ ਕੀ ਲੱਗੂਗੀ ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਇਦਾਂ ਦੇ ਕੁਐਸਚਨ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬੋਲ ਕੇ ਕਰਨਾ ਤੇ ਲਾਸਟ ਤੋਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨਾ ਮਾਈ ਵਾਈਫ ਮਦਰ ਮਤਲਬ ਮੇਰੀ ਸੱਸ ਦੀ ਓਨਲੀ ਕੁੜੀ ਮਤਲਬ ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਦੀ ਡਾਟਰ ਮੇਰੇ ਵਾਈਫ ਦੀ ਡਾਟਰ ਮੇਰੀ ਵੀ ਕੀ ਲੱਗੀ ਡਾਟਰ ਲੱਗੀ ਮੇਰੇ ਵਾਈਫ ਦੀ ਡਾਟਰ ਮੇਰੀ ਵੀ ਕੀ ਲੱਗੀ ਡਾਟਰ ਤਾਂ ਵਿਨੋਦ ਕੀ ਲੱਗਿਆ ਦੇਖੋ ਮੇਰੀ ਡਾਟਰ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਕੀ ਲੱਗਿਆ ਫਾਦਰ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ 85 ਦਾ ਆਨਸਰ ਕੀ ਆ ਜਾਊਗਾ ਫਾਦਰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਪੁਆਇੰਟਿੰਗ ਵਾਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਜੇ ਬੋਲ ਕੇ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਲਾਸਟ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ 85 ਦਾ ਆਨਸਰ ਕੀ ਆ ਗਿਆ ਫਾਦਰ ਨੈਕਸਟ ਚੱਲਦੇ ਆ ਦੋਸਤੋ ਸਲੋਗਿਜ਼ਮ ਆ ਗਿਆ 86 ਨੰਬਰ ਕੁਐਸਚਨ 86 ਨੰਬਰ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਆਲ ਸਵਿਚ ਆਰ ਪਲੱਗ ਸਮ ਪਲੱਗ ਇਜ਼ ਬਲਬ ਆਲ ਬਲਬ ਆਰ ਸੈਕਿੰਡ ਆਪਾਂ ਨੇ ਪੜਿਆ ਸੀ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਸਮ ਸੈਕਿੰਡ ਆਰ ਪਲੱਗ ਸੈਕਿੰਡ ਆਰ ਪਲੱਗ ਦੇਖੋ ਆ ਪੋਰਸ਼ਨ ਸੈਕਿੰਡ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਪਲੱਗ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਸਮ ਸੈਕਿੰਡ ਆਰ ਪਲੱਗ ਪਹਿਲਾ ਕਨਕਲੂਜਨ ਕੀ ਆਊਗਾ ਦੋਸਤੋ ਸਹੀ ਆਊਗਾ ਨੈਕਸਟ ਸਮ ਪਲੱਗ ਆਰ ਸਵਿਚ ਸਮ ਪਲੱਗ ਆਰ ਸਵਿਚ ਸੈਕਿੰਡ ਵੀ ਕੀ ਆਊਗਾ ਦੋਸਤੋ ਸਹੀ ਕੁਝ ਪਲੱਗ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਕੀ ਨੇ ਸਵਿਚ ਨੇ ਤਾਂ ਦੋਨੋਂ ਕਨਕਲੂਜਨ ਕੀ ਆਇਆਂਗੇ ਸਹੀ
86 का आंसर किया होगा अपने बोले ई, बोथ वन एंड टू फॉलोज। इतना ही 87 नंबर क्वेश्चन कहंदा ऑल डी आर ए, ऑल डी आर ए, नेक्स्ट कहंदा ऑल ए आर सी, ऑल डी आर ए ऑल ए आर सी। हम कंक्लूजन की है दोस्तों, सम सी आर डी, सम सी आर डी, कुछ सी की ने अपने को ले डी, बिल्कुल सही। नेक्स्ट सम ए आर डी, सम ए आर डी भी अपने को ले की ने, बिल्कुल सही। दोनों सही ने ते अपने को ले की आंसर आ जाऊगा 86 ते 87 दोनों का आंसर किया आना सी दोस्तों, ई आंसर आना सी। 86 ते 87 किया गया, ई आंसर आ गया। नेक्स्ट आ गया 88 नंबर क्वेश्चन। जिन्ने भी मॉक टेस्ट ने इन्हों का लेवल बिल्कुल थोड़े एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू ना रहूगा, मतलब जिदा का थोड़े एग्जाम दे विच थोड़ा लेवल आना उसे अकॉर्डिंग सेट करांगे। उस तो ना ज्यादा हाई होगा ना ज्यादा लो होगा, उसके आस पास रहूगा। हूँ जिवें क्वेश्चन है दोस्तों 88 इन आर ऑफ स्टूडेंट सुरेश इज 11 फ्रॉम लेफ्ट। देखो सुरेश की पोजिशन देती लैफ्ट तो 11 रैंकिंग का क्वेश्चन है। सुरभि इज 20 फ्रॉम राइट, सुरभि की पोजीशन राइट तो देती, सुरभि की पोजीशन राइट तो देती 20 नंबर, सुरभि की पोजीशन राइट तो देती 20 नंबर। हुन दोस्तों की कहंदा बट शी इज कमिंग आफ्टर 10 पोजीशन राइट ऑफ सुरेश, सुरेश तो 10 पोजीशन राइट है, सुरेश तो जे 10 पोजीशन राइट है मतलब इन बिटवीन किन्ने बंदे आएंगे दोस्तों, इन बिटवीन किन्ने बंदे आएंगे 9, क्योंकि 9 बंदे विचाले होंगे दसवीं की होगी सुरभि होगी, इन बिटवीन किन्ने बंदे आएंगे 9 बंदे आएंगे। उन्होंने पूछा टोटल बंदे, टोटल बंदे की करांगे काउंट कर देंगे 11 प्लस 9 प्लस 20 टोटल कितने बंदे हो गए 40% की आंसर आ जाऊगा 40%। 11 बंदे आओगे 9 बंदे पिछाले हो गए 20 बंदे आओगे, किसी बंदे की पोजीशन रिपीट नहीं हो रही, जे रिपीट हो रही होंगी तो आप रैंकिंग दे विच फॉर्मूला पढ़िया सी लेफ्ट पोजीशन प्लस राइट पोजीशन इक्वल टू टोटल प्लस 1, तो अपने को वो फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं क्योंकि पोजीशन रिपीट नहीं हो रही 11 उड़े तक 9 उड़े तक 20 ते 20 टोटल बंदे कितने हो गए 40। ऐसी दोस्तों 88 नंबर क्वेश्चन। नेक्स्ट चल दिया 89 नंबर क्वेश्चन। 89 देखो अरुण रन्स फास्टर देन इलियास, की कहंदा अरुण रन, अरुण तेज भजदा है इलियास नालों, अरुण तेज भजदा है इलियास नालों, बट नॉट एज फास्ट एज दिनेश, बट दिनेश जिन्ना फास्ट नहीं भजदा, मतलब दिनेश की भजूगा ज्यादा फास्ट पर जुगा अरुण नाल। नेक्स्ट कहना दिनेश रन फास्टर देन चंदेल, दिनेश चंदेल नालो फास्टर भजदा है, दिनेश चंदेल नालो फास्टर भजदा मतलब चंदेल नीचे आऊंगा, हो सकता उड़े आ जाए, उड़े आ जाए कितने भी आ सकता है, बट नॉट एज फास्ट एज विक्रम, बट जी विक्रम जिन्ना फास्ट नहीं, मतलब विक्रम की आऊगा ऊपर। उन्होंने क्वेश्चन की पूछा दोस्तों हु रन फास्टेस्ट, फास्टेस्ट कौन आ गया अपने बोले विक्रम। जे पूछ लेंदा हु रन स्लोएस्ट, चंडेर की पोजीशन नहीं पता, चंडेर हो सकता उरे आ जाए, चंडेर की पोजीशन नहीं पता, जे स्लोएस्ट पूछ लेंदा कांट बी डिटरमाइन आता, जा फिर जो ऑप्शन होंगी इलियास और चंडेर ए टिक कर दे, इलियास और चंडेर या फिर कांट बी डिटरमाइन, इन दो ऑप्शन होंगी वो टिक कर दे। जे फास्टेस्ट पूछे फास्टेस्ट अपन पता है कौन आ गया विक्रम आ गया। एसी दोस्तों 89 नंबर क्वेश्चन। नेक्स्ट चल दिया 90 दे। 1400 इंस्टेड ऑफ 1100 कहना जे मेरी एसपी 1400 हो जाए किसकी जगह इंस्टेड ऑफ 1100 ता जिहड़ा प्रॉफिट है 30% ज्यादा हो जाऊगा, प्रॉफिट 30% मोर। तो दोस्तों बेसिक क्वेश्चन है देखो 30% प्रॉफिट ज्यादा हो गया किन्ने रुपया दे वधन नाल, दोहां दा डिफरेंस ले लो किन्ने रुपया दे वधन नाल, पहला 1100 दी बेच रहा सी हुण 1400 दी, तां किन्ने रुपए दी ज्यादा बेच रहा है 300 रुपए दी, 300 रुपए दे वधन नाल किन्ने परसेंट वध गया 30% वध गया, मतलब 30% कादे बराबर आ जाऊगा 300 दे 1% कादे बराबर आ जाऊगा 300 बटा 30 कट के आ गया दोस्तों 10, तो 100% कादे बराबर आ जाऊगा 1000 रुपए दे,
ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਸੀਪੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਰੁਪਏ ਆ ਗਈ 1000 ਰੁਪਿਆ ਉਹਨੇ ਸੀਪੀ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀਪੀ ਆਪਣੀ 100% ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸੀਪੀ ਕਿੰਨੇ ਰੁਪਏ ਆ ਗਈ 1000 ਰੁਪਿਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮੈਥ ਬੈਕਗ੍ਰਾਉਂਡ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਸਿਕ ਕੁਐਸਚਨ ਵੀ ਔਖੇ ਲੱਗਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਮੈਨੇ ਕਾਫੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਵਾਈ ਹੈ ਮੈਥ ਦੇ 3-4-5 ਕੁਐਸਚਨ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਣਗੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਹਾਈ ਸਕੋਰਿੰਗ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਣਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਬੇਸਿਕ ਆਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡੀਪ ਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਆ ਸੀ ਦੋਸਤੋ 90 ਨੰਬਰ ਕੁਐਸਚਨ ਨੈਕਸਟ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ 91 ਨੰਬਰ ਕੁਐਸਚਨ ਸੀਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 2, 2, 3, 6, 15, 45 ਦੇਖੋ ਕੀ ਪੈਟਰਨ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਬਾਈ 1 ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਬਾਈ 1.5 ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਬਾਈ 2 ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਬਾਈ 2.5 ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਬਾਈ 3 ਤਾਂ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਬਾਈ 3.5 45 ਨੂੰ 3.5 ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰ ਦਿਓ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੇ ਆ ਜਾਊਗਾ 127.5 ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਕੀ ਆ ਜਾਊਗਾ ਆਨਸਰ ਨਨ ਆਫ ਦੀਸ ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਸੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ 91 ਨੰਬਰ ਕੁਐਸਚਨ ਨੈਕਸਟ ਚੱਲਦੇ ਆ 92 ਨੰਬਰ ਕੁਐਸਚਨ रूबल का कोड देता अपने को ले QVAMD होल का कोड देता होल का अपने फाइंड करना इजी मल्टीप्लिकेशन चेक कर लिए दोस्तों जिन्ना भी आऊगा 45 × 3.5 बट पॉइंट्स आऊगा डी ऑप्शन आऊगी नन ऑफ दी वो ज्यादा मैं कैलकुलेशन गलत करके आऊंगा इसका प्रिज्म का कोड देता रूबल का कोड देता होल का कोड पता करना ਹੁਣ ਦੋਸਤੋ ਮੈਨੇ ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਮੈਨੇ ਕੋਡਿੰਗ ਡੀਕੋਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਾਈਪ ਦੱਸੀ ਸੀ ਵੀ ਡਾਇਰੈਕਟ ਕੋਡਿੰਗ ਦੇਖਿਆ ਕਰੋ ਹੋਲ ਦੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਸਾਰੇ ਡਿਜਿਟ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੇ ਤਾਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਕੋਡਿੰਗ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਹੀ ਨੈਕਸਟ ਟਾਈਪ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹੀ ਸੀ ਪ੍ਰੋਸੀਡਿੰਗ ਪੋਲਿੰਗ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਚੱਲਣਾ ਹੁੰਦਾ ਸਾਰੇ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਇਸਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ ਕੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ -1 + 1 - 1 + 1 - 1 ਫਿਰ ਨੈਕਸਟ -1 + 1 - 1 + 1 - 1 ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਵੀ ਕੀ ਲਗਾ ਦਾਂਗੇ ਦੇਖੋ -1 + 1 - 1 + 1 - 1 ਡਬਲਯੂ ਚ ਮਾਈਨਸ 1 ਕੀਤਾ ਵੀ ਐਕਸ ਚ ਪਲੱਸ 1 ਕੀਤਾ ਆਈ ਓ ਚ ਮਾਈਨਸ 1 ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਕੀ ਆ ਗਿਆ ਐਨ ਐਲ ਚ 1 ਪਲੱਸ ਕੀਤਾ ਐਮ ਈ ਚ ਮਾਈਨਸ 1 ਕੀਤਾ ਈ ਚ 1 ਘਟਾਤਾ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਕੀ ਆ ਗਿਆ ਡੀ ਵੀ ਆਈ ਐਨ ਐਮ ਡੀ ਵੀ ਆਈ ਐਨ ਐਮ ਡੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਕੀ ਆਨਸਰ ਆ ਜਾਊਗਾ ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ ਆ ਜਾਊਗਾ ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ ਆ ਸੀ ਦੋਸਤੋ 92 ਨੰਬਰ ਕੁਐਸਚਨ ਨੈਕਸਟ ਚੱਲਦੇ ਆ 93 ਨੰਬਰ ਕੁਐਸਚਨ 93 नंबर क्वेश्चन देखो पिट्टा मींस कम हियर लास्ट ईयर भी आया सी इस दे नाल दा क्वेश्चन नॉट आ जा कम एंड गो जा सारी यू एंड मी अपन ने टा दा कोड पता करना है दोस्तों अपन ने इस दा कोड पता करना है कोड ऑफ टा अपन ने टा दा कोड पता करना है पिट ना हो रे सॉरी ना है पिट ना ये बहुत ध्यान ना लिखियो टा दा कोड पता करना हूं देखो टा किसी होर लाइन च नहीं आ रहा तो इनू किवें पता करांगे देखो इन दोनों लाइन च ना कॉमन है ना कॉमन है तो अपने कोले की गया कम कॉमन है ना दा कोड की हो गया कम इन दोनों लाइन च जा कॉमन है इधरों की कॉमन है एंड ਤਾਂ ਟਾ ਬਚ ਗਿਆ ਇੱਧਰ ਕੀ ਬਚ ਗਿਆ ਦੋਸਤੋ ਗੋ ਤਾਂ ਟਾ ਦਾ ਕੋਡ ਕੀ ਆਨਸਰ ਆ ਗਿਆ ਗੋ ਇਹ ਕਾਫੀ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜਿਆ ਸੀ ਆਪਾਂ ਕੋਡਿੰਗ ਡੀਕੋਡਿੰਗ ਦੇ ਵੀ ਤੇ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ 93 ਕੁਐਸਚਨ ਸੋਲਵ ਕਰਨਾ ਸੀ 94 ਕੁਐਸਚਨ ਵੀ ਕੋਡਿੰਗ ਡੀਕੋਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆ ਗਿਆ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਬਲੂ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਰੈੱਡ ਬਲੂ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਰੈੱਡ ਰੈੱਡ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਗ੍ਰੀਨ ਗ੍ਰੀਨ ਇਜ਼ ਬਲੈਕ ਤਾਂ ਕਲਰ ਆਫ ਗ੍ਰਾਸ ਗ੍ਰਾਸ ਦਾ ਕਲਰ ਕਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਦੋਸਤੋ ਗ੍ਰੀਨ ਤੇ ਉਹਨੇ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਗ੍ਰੀਨ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਗ੍ਰੀਨ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਬਲੈਕ ਤਾਂ ਕੀ ਆਨਸਰ ਆ ਜਾਊਗਾ ਬਲੈਕ ਆ ਜਾਊਗਾ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਧਿਆਨ ਚ ਰੱਖਿਓ ਦੋਸਤੋ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਆ ਜੇ ਕਾਫੀ
बुक्स भी कंफ्यूजन रहती है, काफी चीजा कंफ्यूजन रहती है, इज कोल्ड या मीन्स वाली हमेशा अगे नू जाना है, हमेशा अगे नू जाना है, इज कोल्ड या मीन्स वाले, बट नॉन एज आ जाए जी, नॉन एज आ जाए फिर हमेशा पिछे नू जाना है, नॉन एज वाले पिछे नू जाना है, इज कोल्ड ते मीन्स वाले चक्के नू जाना है। ये काफी बुक्स नेट च तेनू काफी कंफ्यूजन मिलूगी, काफी रिसर्च करने तो बाद मैं तुम्हें दस रहा इज कोल्ड ते मीन्स वाले कितने जाना आप अगे जाना है, नॉन एज वाले चाहे पिछे नू जाना है, आ चीज का तुम ध्यान रखना। 94 नंबर क्वेश्चन नेक्स्ट आ गया 95 अल्फाबेट से, अल्फाबेट ते कोडिंग डिकोडिंग दोस्तों काफी आंदा है, लास्ट ईयर भी 10 तो 15 क्वेश्चन आए थे। 95 नंबर क्वेश्चन है एग्जीक्यूशन, एग्जीक्यूशन इस दे अपने पेयर फॉर्म करने ने, एग्जीक्यूशन अपने पेयर फॉर्म करने ने, कहंदा एज मेनी लेटर बिटवीन देम इन द फॉर इंग्लिश अल्फाबेट, जिन्ने इंग्लिश वर्ड्स हुंदे ने उन्ने पेयर बनाने ने, पेयर किवें बनाने ने मैंने तुहानू दस्सिया सी, पहला सब तो पहला नंबरिंग लिख लेनी है, नंबरिंग याद करवाई सी तुहानू 20 9 15 14 दा पेयर देखो, 1 14 ते 15 दा, 20 ते 21 दा, 5 ते 9 दा, 5 तो बाद 6 7 8 9 नेक्स्ट 20 तो लेके 24 तक दा, 21 तो लेके 24 तक दा, अपने कोले टोटल किन्ने पेयर बन जाणगे, 5 पेयर्स बन जाणगे दोस्तों, तां अपने कोले 95 दे विच किन्ने पेयर बनणगे, 5 पेयर, ए सी 95 नंबर क्वेश्चन। नेक्स्ट चल गया 96 ते 97, ए सीक्वेंस पजल होंगी है 96 ते 97, क्वेश्चन आ जांदा हुंदा है क्योंकि इससे गलती होने का चांस हुंदा है, जिवें 96 आपां नूं इक सीक्वेंस बना के दित्ता होया है, 96 क्वेश्चन दे विच कहंदा हाउ मेनी सेवनस आर देयर इन द अबव अरेंजमेंट ईच ऑफ व्हिच इज इमीडिएटली फॉलोड बाय अ डिजिट व्हिच हैज अ न्यूमेरिकल वैल्यू मोर देन 4, मतलब 7 तो अगे वाला डिजिट है जेड़ा, देखो अगे नूं फॉलो लेके चलना हुंदा है, पिछे नूं प्रोसीडेड, अगे नूं फॉलोइंग, 7 तो अगे वाला डिजिट है जेड़ा 4 तो वड्डा होवे, मतलब 75 होवे, 76 77 78 79 बट उस तो पिछे वाला कोई नंबर ना होवे, तां दोस्तों इक तां स्टार्टिंग ते ही पेयर बन रहा है 76, अगे जाके इक पेयर बन रहा है इक फिर 79 76 79 फिर अगे जाके 7 देखो कित्थे आ रहा है, अपने कोले इक पेयर बन रहा है लास्ट दे विच 75, अपने कोले दोस्तों इस दे तीन पेयर बनणगे, 76 79 ते 75 अपने कोले तीन पेयर बन रहे ने पूरी सीक्वेंस दे विच। एदा ही जिवें नेक्स्ट क्वेश्चन है हाउ मेनी वंस आर देयर विच आर इमीडिएटली प्रीसीडेड बाय परफेक्ट स्क्वायर, जिन्हां दे पिछे स्क्वायर आवे, जिन्हां दे पिछे स्क्वायर आवे मतलब जां तां 41 आवे या फिर की आवे 91, मतलब ये 2 दा स्क्वायर हो गया, 3 दा स्क्वायर हो गया, जिन्हां दे पिछे वाला नंबर की होवे स्क्वायर होवे, ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਪੇਅਰ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਕੀ ਬੰਦਾ ਹੋਵੇ 11 ਬੰਦਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ 11 ਬੰਦਾ ਹੋਵੇ, ਤਾਂ ਹੁਣ ਦੋਸਤੋ ਇਸ ਦਾ ਪੇਅਰ ਬਣ ਰਿਹਾ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ 41 ਬਣ ਰਿਹਾ, ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਬਣ ਰਿਹਾ 41 ਇੱਕ 41 ਹੋਰ ਬਣ ਰਿਹਾ 41 ਇੱਕ 41 41 ਦੋ ਪੇਅਰ ਬਣ ਰਹੇ ਨੇ 31 ਆ ਗਏ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ, ਦੋਸਤੋ ਇਸ ਦੇ ਪੇਅਰ ਬਣ ਰਹੇ ਨੇ 2 ਪੇਅਰ, ਦੋਨੋਂ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਕੀ ਆ ਰਿਹਾ 41 ਤਾਂ ਏ ਸੀ 900 ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ 97 ਕੁਐਸਚਨ। ਨੈਕਸਟ ਚੱਲਦੇ ਆ 98 ਟੂ 101, 98 ਟੂ 101 ਦੋਸਤੋ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ 8 ਫਰੈਂਡਸ ਆਰ ਸਿਟਿੰਗ ਅਰਾਊਂਡ ਦਾ ਸਰਕਲ ਫੇਸਿੰਗ ਦਾ ਸੈਂਟਰ, ਦੇਖੋ 8 ਬੰਦੇ ਨੇ ਫੇਸਿੰਗ ਦਾ ਸੈਂਟਰ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਸਿਟਿੰਗ ਅਰੇਂਜਮੈਂਟ ਦੱਸੀ ਸੀ ਵੀ 2 ਸਰਕਲ ਬਣਾ ਲਿਆ ਕਰੋ, ਵੀ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗੇ 2 ਕੇਸ ਬਣ ਰਹੇ ਨੇ ਬਣਾ ਲਓ ਨਹੀਂ ਇੱਕ 'ਚ ਚੱਲੀ ਜਾਣ ਦਿਓ। ਫੇਸਿੰਗ ਦਾ ਸੈਂਟਰ, ਫੇਸਿੰਗ ਦਾ ਸੈਂਟਰ ਮਤਲਬ ਲੈਫਟ ਕਲੋਕਵਾਈਜ਼ ਚੱਲੂਗਾ ਰਾਈਟ ਐਂਟੀ ਕਲੋਕਵਾਈਜ਼ ਚੱਲੂਗਾ, ਈਜ਼ ਥਰਡ ਟੂ ਲੈਫਟ ਆਫ ਜੀ, ਦੇਖੋ ਜੀ ਨੂੰ ਫਿਕਸ ਕਰ ਲਿਆ, ਈਜ਼ ਥਰਡ ਟੂ ਲੈਫਟ ਆਫ ਜੀ, ਜੀ ਦੇ ਤੀਸਰੇ ਲੈਫਟ ਤੇ ਕੌਣ ਆ ਗਿਆ ਈ, ਹੂ ਹੂ ਦੋਸਤੋ ਸੈਕਿੰਡ ਬੰਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਮਤਲਬ ਜੀ ਜੀ ਇਜ਼ ਔਨ ਦਾ ਇਮੀਡੀਏਟ ਰਾਈਟ ਆਫ ਬੀ, ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਬੀ ਦੇ ਇਮੀਡੀਏਟ ਰਾਈਟ ਤੇ ਹੈ, ਬੀ ਹੂ ਹੂ ਬੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਬੀ ਇਜ਼ ਥਰਡ ਟੂ ਲੈਫਟ ਆਫ ਏ, ਬੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਏ ਦੇ ਤੀਸਰੇ ਲੈਫਟ ਤੇ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਆ 4 ਬੰਦੇ ਫਿਕਸ ਹੋ ਗਏ, ਜੀ ਦੇ ਤੀਸਰੇ ਲੈਫਟ ਤੇ ਈ, ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਬੀ ਦੇ
राइट ते है, इमीडिएट राइट ते है, ते बी जेड़ा की है तीसरे लेफ्ट ते है। तो दोस्तों पहली लाइन तो आपां नूं चार पोजीशनां दे दियां, एच इज सेकंड टू राइट ऑफ एफ, एच एफ दे सेकंड राइट ते, हुण ना तां एच दा पता है ना एफ दा पता है, एफ दे सेकंड राइट ते कौन आऊगा, एच आऊगा, एफ दे सेकंड राइट ते एच आऊगा। एफ ओ इज नॉट इमीडिएट नेबर ऑफ ई, एफ जेड़ा की ई दा नेबर नहीं हैगा, एफ ना तां उरे आंदा है ना एफ उरे आंदा है। तो हम दोस्तों अपने को एफ कितने लाना पूगा, उड़े लाना पूगा, एफ दे सेकंड राइट ते एच, क्योंकि जे मैं एफ उड़े लेना, एफ दे सेकंड राइट ते एच उड़े आंदा नहीं, तो एफ अपन उड़े ही लेना पूगा, एफ दे सेकंड राइट ते कौन आ गया, एच आ गया। नेक्स्ट चल दिया, डी इज नॉट इमीडिएट नेबर ऑफ बी, डी है जेड़ा बी दा नेबर नहीं हैगा, डी है जेड़ा बी दा नेबर नहीं हैगा, तो अपने को उड़े की आ गया, डी आ गया, अपने को उड़े डी आ गया, तो जेड़ा बंदा बच गया, देखो ए भी हो गया, बी भी हो गया, सी बच गया, तो उड़े की आ जाऊगा, सी आ जाऊगा, अपना की बन गया सारा सीक्वेंस। जिम्मे क्वेश्चन हुई सेकंड टू राइट ऑफ बी, बी दे सेकंड राइट ते कौन आ गया, एफ, ए ऑप्शन। विच ऑफ द फॉलोइंग पेयर हैज द फर्स्ट पर्सन ऑफ द इमीडिएट लेफ्ट ऑफ सेकंड पर्सन, देखो जिम्मे जी बी, जी बी दे की है इमीडिएट राइट है, लेफ्ट नहीं हैगा, ए एफ, ए एफ दे इमीडिएट राइट है, लेफ्ट नहीं हैगा, सी ई, सी ई दे इमीडिएट राइट है, लेफ्ट नहीं हैगा, एच डी, एच डी आ बन गया, एच है जेरा डी दे की आ गया इमीडिएट लेफ्ट आ गया, तो अपने को इसका डी ऑप्शन आ जाएगा। नेक्स्ट करेक्ट पोजीशन ऑफ बी विद रिस्पेक्ट टू डी, बी दी पोजीशन डी तो डी दे दोस्तों थर्ड टू राइट, थर्ड टू राइट ऑप्शन है अपने को सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन हाउ सिट बिटवीन ए एंड डी, ए ते डी दे विचाले कौन आ गया, एच आ गया, तो की आंसर आ गया अपने को ई ऑप्शन। तो दोस्तों आसी 101 तक देखो दोस्तों क्वेश्चन अपने को A, L, M, P, Q, R, S, T are sitting around a square table in such a way that four of them sit at four corner of the square while four sit middle of each of the four side। दोस्तों अपने बले आठ बंदे ने जेड़े की एक स्केयर दे विच बैठे ने, तो दसा जी सर्कल आला जे स्केयर आला जे दो डायग्राम बना के चल पैनिया ने, चार बंदे कोर्नर ते बैठे ने ते चार बंदे मिडल च बैठे ने, चार बंदे कोर्नर दे विच बैठे ने, चार बंदे अपने कोले मिडल च बैठे ने, पहली पहले पॉइंट दे विच आपां नूं ए दित्ता। नेक्स्ट दोस्तों कह रहे द वन हू सिट एट फोर्थ कोर्नर फेस आउटसाइड, जेड़ा कोर्नर ते बैठा ओदा फेस बाहर वल, जेड़ा कोर्नर ते बैठा ओदा फेस बाहर वल ते जेड़ा मिडल ते बैठा ओदा फेस अंदर वल। इस दे नाल फर्क की पैंदा हुंदा, लेफ्ट राइट दा, लेफ्ट राइट सारा चेंज हो जांदा हुंदा, लेफ्ट राइट चेंज हो जूगा, जेडे मिडल ते बैठे ने उन्हां दा फेस अंदर वाल है, जेडे कोर्नर ते बैठे ने द वन हू सिट एट फोर कोर्नर फेस आउटसाइड, जेडे कोर्नर ते बैठे ने उन्हां दा फेस आउटसाइड वाल। दोस्तों नेक्स्ट की कह रहे हैं, देखो पी सिट थर्ड टू राइट ऑफ एस एंड एस फेसिस द सेंटर, एस सेंटर नू फेस कर रहा है, मतलब एस किथे बैठा होगा, मिडल च बैठा होगा, तो आपां एस इत्थों स्टार्ट कर लैने आ, ते कहंदा एस सेंटर वाल फेस कर रहा है, पी सिट थर्ड टू राइट ऑफ एस, एस दा तीसरा राइट देखो किधर नू होगा, एस दा पहला राइट, दूसरा राइट, तीसरा राइट कौन आ गया, पी, दो केस बना के चलांगे, एस दा तीसरा राइट की आ गया, पी, अपने को इन्नी चीज क्लियर होगी। दोस्तों नेक्स्ट कहंदा क्यू सिट थर्ड टू लेफ्ट ऑफ एम, हुण ना आपां नूं क्यू दा पता है ना एम दा पता है, आपां नूं पहला पॉइंट पता लग गया क्यू थर्ड लेफ्ट ऑफ एम, एम दा पहला दूजा तीजा लेफ्ट की हो गया क्यू, जे अपने को एम बाहर आ गया तो लेफ्ट अपने को दूसरी साइड हो जाऊगा, ये सिर्फ अपने समझने लिए कि एम का पहला लेफ्ट दूसरा लेफ्ट तीसरे लेफ्ट से की होगा क्यू आऊगा, एम दे तीसरे लेफ्ट से क्यू आ गया। एम डज नॉट सिट इन द मिडल ऑफ द साइड, एम मिडल च नहीं बैठता, मतलब वो कोर्नर च बैठूगा, कोर्नर च बैठूगा तो उसका लेफ्ट राइट चेंज हो गया, तो एम का लेफ्ट इधर के हिस्से के विच होगा, एम दे तीसरे लेफ्ट से क्यू आऊगा, उसका लेफ्ट राइट अपने को की हो जाऊगा, रिवर्स हो जाऊगा, मतलब एम जे उड़े बैठता या फिर उरे बैठूगा या फिर कितने बैठूगा उरे। तो हम देखो जे मैं एम उरे बिठाना, एम दा पहला लेफ्ट, एम दा दूसरा लेफ्ट, एम दा तीसरा लेफ्ट की आ गया क्यू, एम उरे तो आ नहीं सकता, देखो एम जे उरे आंदा एम दा पहला लेफ्ट दूसरा लेफ्ट तीसरा लेफ्ट क्यू, ये भी गलत हो गया, तो एक एम की पोजिशन आ गई, एम दा पहला लेफ्ट दूसरा लेफ्ट तीसरा लेफ्ट की आ गया क्यू, एम दियां दो पोजिशन बननगियां, एक अपने को ले उरे बनूगा इस केस लेके चल पे एम दा तीसरा लेफ्ट क्यों, एक एम उरे बनूगा एम दा तीसरा लेफ्ट की आ गया क्यू आ गया, और कोई केस नहीं बनता, एम उरे आ नहीं सकता सी, जे उरे लेंदे सी तां तीसरे लेफ्ट ते क्यों नहीं आ सकता सी, तां आ दो केस अपने को ले चल रहे ने फिलहाल।
नेक्स्ट दोस्तों देख दिया, ओनली वन परसन सिट बिटवीन क्यू एंड आर, क्यू ते आर दे विचकार एक बंदा होगा। हुण क्यू ते आर दे विचकार एक बंदा इधर भी आ सकदा, एक बंदा इधर भी आ सकदा। इस केस दे विच अपने कोले कन्फर्म हो गया भी आर उधर आऊगा, क्यू ते आर दे विचकार एक बंदा इधर आऊगा। इस केस दे विच आपां नूं हले कुछ कन्फर्म नहीं, इहनूं हले आपां रोक दिंदे आ, क्यू ते आर दे विचकार एक बंदा आऊगा। नेक्स्ट दोस्तों पढ़ते हैं, आर इज नॉट इमीडिएट नेबर ऑफ एम, आर है जिहड़ा एम दा नेबर नहीं हैगा। ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਕਿਊ ਦਾ ਕਿਊ ਤੇ ਆਰ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ, ਆਰ ਐਮ ਦਾ ਨੇਬਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਮਤਲਬ ਆਰ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ। ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਆਹ ਕੇਸ ਵੀ ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਸਹੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਦੋ ਕੇਸ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਨੈਕਸਟ ਦੋਸਤੋ ਕਹਿੰਦਾ ਟੀ ਫੇਸ ਇਜ ਦਾ ਸੈਂਟਰ, ਟੀ ਸੈਂਟਰ ਵੱਲ ਫੇਸ ਕਰਦਾ, ਸੈਂਟਰ ਵੱਲ ਇੱਕੋ ਹੀ ਜਗ੍ਹਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਟੀ, ਸੈਂਟਰ ਵੱਲ ਇੱਕੋ ਹੀ ਜਗ੍ਹਾ ਟੀ। ਕੇ ਇਜ ਨੋਟ ਇਮੀਡੀਏਟ ਨੇਬਰ ਆਫ ਆਰ, ਕੇ ਆਰ ਦਾ ਨੇਬਰ ਨਹੀਂ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਉਹਦੇ ਦੋ ਪੋਜੀਸ਼ਨਾਂ ਬਚੀਆਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੋਹਾਂ ਚੋਂ ਕੇ ਇੱਕ ਥਾਂ ਤੇ ਆਊਗਾ, ਤਾਂ ਕੇ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਆਰ ਦਾ ਨੇਬਰ ਬਣ ਜੂਗਾ। ਤਾਂ ਆਹ ਕੇਸ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਦੋਸਤੋ, ਗਲਤ। ਇਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੇ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਰ ਦਾ ਨੇਬਰ ਨਹੀਂ, ਤਾਂ ਕੇ ਕੀ ਆ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ, ਉਸ ਸਾਈਡ ਆ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਜੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਕੇ ਉੜੇ ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਬਚ ਗਿਆ, ਦੇਖੋ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਕੇ ਹੋ ਗਿਆ, ਐਸ ਐਮ ਟੀ ਆਰ ਪੀ ਕਿਊ, ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਇੱਕ ਪਰਸਨ ਬਚ ਗਿਆ, ਤੇ ਉਹ ਪਰਸਨ ਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ, ਦੇਖੋ ਐਲ, ਉਸ ਪਰਸਨ ਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ, ਐਲ। ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਆਹ ਬਣ ਗਈ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਪੂਰੀ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ। ਹੁਣ ਦੋਸਤੋ ਜਿਵੇਂ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਇਸਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਵਟ ਇਜ ਦਾ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਆਫ ਐਮ ਵਿਦ ਰਿਸਪੈਕਟ ਟੂ ਐਲ, ਐਮ ਦੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੱਸੋ ਐਲ ਤੋਂ। ਐਲ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਸੈਕਿੰਡ ਟੂ ਦਾ ਲੈਫਟ, ਸੈਕਿੰਡ ਟੂ ਦਾ ਲੈਫਟ 102 ਦਾ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਆਨਸਰ ਆ ਜਾਊਗਾ ਡੀ। ਨੈਕਸਟ, ਹੂ ਸਿਟ ਐਗਜੈਕਟਲੀ ਬਿਟਵੀਨ ਕਿਊ ਐਂਡ ਆਰ, ਕਿਊ ਤੇ ਆਰ ਦੇ ਵਿਚਾਲੇ ਕਿਹੜਾ ਬੈਠਾ ਦੋਸਤੋ, ਪੀ। ਤਾਂ ਕੀ ਆਨਸਰ ਆ ਗਿਆ, ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ ਆ ਗਈ ਪੀ। ਵਿਚ ਆਫ ਦਾ ਪੋਲਿੰਗ ਪੇਅਰ ਰਿਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਦਾ ਪਰਸਨ ਸੀਟਡ ਇਨ ਦਾ ਮਿਡਲ ਆਫ ਦਾ ਸਾਈਡ, ਹੂ ਫੇਸ ਈਚ ਅਦਰ, ਹੂ ਫੇਸ ਈਚ ਅਦਰ, ਇਸ ਦਾ ਆਨਸਰ ਆ ਜਾਊਗਾ ਟੀ ਤੇ ਕਿਊ। ਮਿਡਲ ਚ ਬੈਠੇ ਨੇ ਤੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਫੇਸ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਈ ਆਪਸ਼ਨ ਆ ਜੂਗੀ। ਤਾਂ ਆ ਸੀ ਦੋਸਤੋ 102 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 105 ਤੱਕ ਦਾ ਕੁਐਸਚਨ। ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਦੋ ਕੇਸ ਬਣਾ ਕੇ ਚੱਲ ਪਏ ਨੇ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਈਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। ਆ ਪਹਿਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਸੀ ਦੋਸਤੋ, ਨੈਕਸਟ ਚੱਲਦੇ ਆ 105 ਨੰਬਰ ਕੁਐਸਚਨ। 105 ਨੰਬਰ ਕੁਐਸਚਨ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो 105 नंबर क्वेश्चन की कह रहे हैं, देयर आर फाइव मैन, अनुज कुणाल, अनुज कुणाल, सौरभ राहुल एंड हरीश, सौरभ राहुल एंड हरीश, द वन हु इज टॉलेस्ट इज नॉट द यंगेस्ट। कहता एक अपने को देखो, एक एज वाइज गल कर रहे हैं, एक हाइट वाइज गल कर रहे हैं। एज वाइज हाइट वाइज ये आप रैंकिंग दे विच पढ़िया सी, एक आपने एज वाइज अरेंज कर लेना, एक आपने हाइट वाइज अरेंज कर लेना। कहना द वन हु इज टॉलेस्ट, जेड़ा बंदा टॉलेस्ट है और इज नॉट द यंगेस्ट, वो यंगेस्ट नहीं आऊगा, मतलब जेड़ा बंदा उरे आऊगा वो कदे भी इत्थे नहीं आऊगा। जेड़ा बंदा टॉलेस्ट है वो यंगेस्ट नहीं होगा, या फिर जेड़ा यंगेस्ट है वो की नहीं होगा, टॉलेस्ट नहीं होगा, एक ही गल होगी। कुणाल इज ओल्डर देन ओनली हरीश, कुणाल सिर्फ हरीश तो बड़ा है, कुणाल सिर्फ हरीश तो बड़ा है, मतलब कुणाल उरे आ गया, हरीश अपने कोले इत्थे आ गया, इत्थे आ गया। हुण जे हरीश अपने कोले यंगेस्ट है तां हरीश कदे भी इत्थे नहीं आऊगा, हरीश इत्थे टॉलेस्ट, हरीश टॉलेस्ट कदे नहीं होगा, जे जिहड़ा बंदा यंगेस्ट और टॉलेस्ट कदे नहीं होगा। तां इन्नी चीज क्लीयर होगी दोस्तों पहले पॉइंट तों। सौरभ इज ओल्डर दैन राहुल, सौरभ बड़ा है राहुल नालों, एज वाइज आपां नूं नहीं पता, इत्थे भी आ सकदे ने, इत्थे भी आ सकदे ने, आपां लिख लैंदे आ सौरभ इज ओल्डर दैन राहुल, बट शॉर्टर देन हिम, बट हाइट वाइज छोटा है, तो सौरभ नीचे आ गया, राहुल ऊपर आ गया। अरेंज उड़े भी हो सकते हैं, कितने भी हो सकते हैं, हाले कुछ कन्फर्म नहीं इसके बारे। ओनली वन परसन इज टॉलर देन राहुल, राहुल तो सिर्फ एक बंदा टॉलर है, राहुल तो सिर्फ एक बंदा टॉलर है, मतलब राहुल सौरभ, राहुल तो सिर्फ एक बंदा टॉलर है। अनुज इज शॉर्टेस्ट, अनुज की हो गया अपने को शॉर्टेस्ट। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਹਰੀਸ਼ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦਾ ਨਹੀਂ, ਤਾਂ ਹਰੀਸ਼ ਕਿੱਥੇ ਆ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਇੱਥੇ ਹਰੀਸ਼ ਇੱਥੇ ਆ ਗਿਆ, ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਬਚਿਆ ਕੀ, ਕੁਣਾਲ। ਤਾਂ ਕੁਣਾਲ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿੱਥੇ ਆ ਗਿਆ, ਉਰੇ। ਨੈਕਸਟ, ਓਨਲੀ ਟੂ ਮੈਨ ਆਰ ਸ਼ੋਰਟਰ ਦੈਨ ਸੌਰਭ, ਸੌਰਭ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਦੋ ਬੰਦੇ ਸ਼ੋਰਟਰ ਨੇ, ਸਹੀ ਹੈ। ਅਨੁਜ ਇਜ਼ ਸ਼ੋਰਟੈਸਟ ਵਾਈਲ ਯੰਗਰ ਦੈਨ ਓਨਲੀ ਸੌਰਭ ਐਂਡ ਰਾਹੁਲ, ਤੇ ਅਨੁਜ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸੌਰਭ ਤੇ ਰਾਹੁਲ ਨਾਲੋਂ ਛੋਟਾ, ਮਤਲਬ ਅਨੁਜ ਕਿੱਥੇ ਆ ਗਿਆ, ਉਰੇ ਵਿਚਾਰ। ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਸਾਰੀ ਦੀ ਸਾਰੀ ਕੀ ਬਣ ਗਈ, ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ। ਹੁਣ ਨੈਕਸਟ ਜਿਵੇਂ ਦੋਸਤੋ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਥਰਡ ਟਾਲੈਸਟ
थर्ड टॉलेस्ट कौन हो गया अपने बोले सौरभ। Who among the following men is tallest? केड़ा men tallest है? कुनाल। की आंसर आ गया कुनाल। ता आसी दोस्तों अपने को ले 105 से 106 नंबर क्वेश्चन इजी सी का कुछ भी नहीं सीगा इस क्वेश्चन के बीच। दो क्वेश्चन ने अपने को ले ते दो मिनट इस क्वेश्चन को सॉल्व करने लगने नहीं है। आसी अपने को ले 105 से 106 नेक्स्ट चलते हैं 107 नंबर क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों 107 तो लेते 110 तक। टेबल वाली पजल है देखो अपने को ले 7 मेंबर्स ने एच आई जे के एल एम एन मेंबर्स हो गए आर वर्किंग इन डिफरेंट सिटीज। नेक्स्ट कॉलम आप बना लागे सिटीज का सिटी के लिए दोस्तों अपने को ले अहमदाबाद बेंगलोर शॉर्ट फॉर्म च जिवें तुसी लिखना लिख लियो बटे लिख लिया करो इस दे नाल काफी तुहानू क्वेश्चन रीड हो जांदा इक तां पूरा नहीं तुहानू क्वेश्चन याद नहीं रहने की नाम सी इस दे नाल क्वेश्चन याद हो जांदा कि हां अपने कोले इह नाम सी दिल्ली मुंबई इस दे नाल प्रैक्टिस वधिया आ गई ते स्पीड बनदी है। नो नेसेसरी इन द सेम ऑर्डर डिफरेंट मदर टंग। नेक्स्ट कॉलम आ गया दोस्तों मदर टंग अपने कोले केड़ी है देखो तमिल कन्नड़ तेलुगु हिंदी मराठी पंजाबी बंगला। ता लास्ट कॉलम दोस्तों काला बना लेना नेगेटिव का। अपन पजल दे विच पढ़िया सी भी टेबल पे इस पजल कीवें बनानी होंदी है सेम उसे तरीके नाल अपना सारा पैटर्न बन जूगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जे वर्क्स इन बेंगलोर देखो अपने कोले पहला पॉइंट है जे वर्क्स इन बेंगलोर जे दी सिटी केड़ी आ गई देखो बेंगलोर ता इधरो बेंगलोर कट दांगे आपां। जे वर्क्स इन बेंगलोर एंड हिज मदर टंग इज नॉट तमिल और मराठी ते ना ही ओदी मदर टंग तमिल है ना ही की है दोस्तों मराठी मदर टंग है जेड़ी ना ही तमिल है ना ही मराठी। नेक्स्ट की कहंदा के इज मदर टंग इज पंजाबी के दी मदर टंग की आ गई पंजाबी तो इधरो आपां पंजाबी कट दांगे के दी मदर टंग पंजाबी एंड ही वर्क्स इन अहमदाबाद ते किथे काम करदा है दोस्तों अहमदाबाद इधरो आपा की कट दांगे अहमदाबाद। नेक्स्ट कहंदा एल एंड एम डू नॉट वर्क इन चेन्नई एल ते एम चेन्नई काम नहीं करदे ना ही एल चेन्नई काम करदा है ना ही एम चेन्नई काम करदा है एल ते एम दोनों ही किथे नहीं काम करदे चेन्नई काम नहीं करदे एंड नन ऑफ देम हैज मराठी मदर टंग ते दोहां दी मराठी मदर टंग नहीं है ना ही मराठी इथे आऊगा ना ही मराठी अपने कोले एम दे आऊगा। नेक्स्ट दोस्तों आई वर्क्स इन हैदराबाद आई किथे काम करदा देखो हैदराबाद ता हैदराबाद गया अपने कोले एंड हिज मदर टंग इज तेलुगु तेरी मदर टंग केड़ी होगी तेलुगु इधरो अपने कोले तेलुगु गया। नेक्स्ट द वन हु वर्क्स इन दिल्ली हैज बंगला मदर टंग जिथे दिल्ली आऊगा ओदे नाल की आऊगा बंगला मतलब दिल्ली ते बंगला इकट्ठे आंगे दिल्ली ते बंगला उरे इकट्ठे आ सकदे ने इत्थे भी आ सकदे ने चार अपने कोले जगह ने किते भी आ सकदे ने। एन वर्क्स इन मुंबई एन किते काम करदा मुंबई एन वर्क्स इन मुंबई तो अपने कोले मुंबई गया एन वर्क्स इन मुंबई एंड हिज मदर टंग इज हिंदी तेरी मदर टंग केड़ी है हिंदी अपने कोले हिंदी भी गया। नेक्स्ट दोस्तों देख दे एल डज नॉट वर्क इन कोलकाता एल किते नहीं काम करता कोलकाता। हुण देखो अपने कोले शहर केड़ा केड़ा बचिया चेन्नई कोलकाता ते दिल्ली चेन्नई कोलकाता ते दिल्ली एल है जेड़ा ना चेन्नई काम करदा है ना कोलकाता काम करदा है ना चेन्नई काम करदा ना कोलकाता दा की बचिया कल्ला दिल्ली ता एल कोले की आ गया दिल्ली ते शहर केड़ा अपने कोले ओदी मदर टंग केड़ी आ गई बंगला दिल्ली भी गया बंगला भी गया। नेक्स्ट हुण एम है जेड़ा किथे नहीं काम करदा चेन्नई नहीं काम करदा चेन्नई नहीं काम करदा ता किथे काम करूगा वो कोलकाता कोलकाता ता एक ही बच्चे अपने कोले एक ही बच्चा चेन्नई खत्म अपने कोले सिटी होगी खत्म। हुण नेक्स्ट आने मदर टंग ते मदर टंग देखो मराठी इत्थे नहीं आंदी मराठी इत्थे नहीं आंदी ता मराठी कोले एक ही जगह बची उरे की आ गई मराठी मराठी गई तमिल ते कन्नड़ बची उरे तमिल नहीं आंदी ता की आ जूगी कन्नड़
नैगेटिव काफी कम करता होंगे नैगेटिव कोलम ए सारा क्लीयर हो गया कितनी चीज नहीं आनी अपना टेबल हो गया कंप्लीट हम क्वेश्चन देखते हैं जे मदर टंग जे की मदर टंग की आ गई कन्नड़ कन्नड़ डी ऑप्शन हू वर्क्स इन चेन्नई चेन्नई कौन काम करता है एच एच ए ऑप्शन विच ऑफ द फॉलोइंग कॉम्बिनेशन इज करेक्ट केड़ा कॉम्बिनेशन करेक्ट है तो अपने को केड़ा कॉम्बिनेशन करेक्ट आ गया मराठी आई हैदराबाद मराठी आई हैदराबाद गलत नेक्स्ट तमिल एम कोलकाता अपने को की आ गई बी ऑप्शन अपनी बिल्कुल करेक्ट है नेक्स्ट हू वर्क्स इन दिल्ली दिल्ली कौन काम करता है देखो दिल्ली कौन काम करता है एल अपने को दोस्तों 110 तक क्वेश्चन 107 को लेके 110 तक इस तरीके ना सारी पजल आपने सॉल्व करनी थी पजल टॉपिक काफी इंपोर्टेंट है इसकी काफी प्रैक्टिस भी करी है स्कोरिंग टॉपिक है नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों 111 नंबर क्लॉक दे विचों इन अ डे हाउ मेनी टाइम्स द एंड्स ऑफ अ क्लॉक आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर परपेंडिकुलर का मतलब 90 डिग्री का एंगल 90 डिग्री का एंगल एक दिन च कितने बार बनूगा एक दिन मतलब 24 घंटे च कितने बार बनूगा तुम्हें लगवाया सी 44 टाइम्स 90 डिग्री का एंगल 24 घंटे दे विच कितने बार बनदा होंदा 44 टाइम ए आपा प्रॉपर टेबल भरया सी वी केड़ा टेबल अपने कोले 90 180 डिग्री एंगल 12 घंटे च किन्ने बारी बनदा 1 घंटे च किन्ने बारी बनदा ये सारा टेबल पढ़िया है आपा नेक्स्ट क्वेश्चन है 112 नंबर क्वेश्चन देखो महेश यूजेस एनी कैलेंडर इन 1988 च कोई कैलेंडर यूज करदा ओनु दोबारा यूज कदों कर सकदा है कैलेंडर टॉपिक दा क्वेश्चन आपा रीड कीता सी 1988 अपने कोले लीप ईयर है ते लीप ईयर किन्ने साल बाद रिपीट हुंदा है 28 साल बाद सारा पढ़िया होया पर 28 साल बाद रिपीट होंगे तो अपने को कितना आंसर आ गया दोस्तों 2016 का आंसर किया गया 2016 नेक्स्ट क्वेश्चन 113 नंबर देखो डाइस टॉपिक अपने को डाइस देती 2 5 3 4 5 2 ता दोस्तों किने करवाया सी तुहानू कॉमन दे नीचे कॉमन लिखना हुंदा है 5 कॉमन है 2 कॉमन है 3 दे नीचे की आ गया 4 ता उन्हें पूछिया 3 टॉप ते बॉटम दे 3 बॉटम दे टॉप ते की आऊगा की अन्ना आंसर आ गया अपने बोले 4 आ गया डाइस टॉपिक ता जे तुसी मेरीया वीडियोस देखिया ने सारे कांसेप्ट पढ़े होए ने ता इना टॉपिक च कोई दिक्कत नहीं आऊगी 111 112 113 नंबर क्वेश्चन सीगा नेक्स्ट चलदे 114 नंबर क्वेश्चन नेक्स्ट 114 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों देखो स्टेटमेंट है अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस शुड बी गिवन टू ऑल अनएम्प्लॉयड इंडियन यूथ अबव 18 इयर्स ऑफ एज कहंदा बेरोजगारी भत्ता देना चाहिए बेरोजगारी भत्ता देना चाहिए किन्ना नु बेरोजगारा नु इंडियन यूथ जेड़ा कि 18 साल तो बड़ा है जेड़ा कि 18 साल तो बड़े ने ते बेरोजगार ने उन्हां नु बेरोजगारी भत्ता देना चाहिए ए स्टेटमेंट है हुण दोस्तों अजम्पशन की मैं अज्यूम करके चलनी है भी जेड़ा बंदा स्टेटमेंट दे रहा की अज्यूम करके चल रहा होगा हुण देखो मैंने कहा भी बेरोजगारी भत्ता देना चाहिए बेरोजगारी भत्ता क्यों देना चाहिए मतलब आपां क्यों सोचांगे भी उन्हां नूं बेरोजगारी भत्ता देना चाहिए क्योंकि बेरोजगारी ज्यादा होगी तो उन्हां नूं की होगी रुपयां दी की होगी लोड़ होगी तो पहला पॉइंट देखो ही है देयर आर अनएम्प्लॉयड यूथ इन इंडिया हू नीड्स मोनेटरी सपोर्ट अनएम्प्लॉयड इंडियन ने जेडे की मोनिटरी सपोर्ट चाहते हैं तो पहला पॉइंट बिल्कुल सही है नैक्सट गोवमेंट है सफिशेंट फंड हूँ इस बारे आप कह नहीं सकते भी गोवमेंट को फंड है या नहीं है ये अपन कुछ नहीं पता हो सकता गोवमेंट को फंड हो सकता ना हो अपने सिर्फ इन्ना किया भी गोवमेंट को पता देना चाहिए जे गोवमेंट को फंड हों आटोमैटिकली दे दें हम गोवमेंट को फंड है या नहीं ये बारे कुछ नहीं पता तो अपने को आंसर होगा पहला आंसर आऊगा इसका की आंसर आऊगा 114 का पहला भी गवर्नमेंट को अनएम्प्लॉयड यूथ है जिन्होंने मोनिटरी सपोर्ट की लड़ है 114 का आंसर आ गया ए ऑप्शन नेक्स्ट आ गया दोस्तों 115 नंबर कहना सैम परचेज 20 डजन ऑफ टॉयज 20 डजन टॉय खरीदा ऑफ 375 पर डजन 375 पर डजन
एक डजन का रेट दे दोस्तों किन्ना है, एक डजन का रेट किन्ना है 375 रुपए, तो 20 डजन का देखो किन्ना हो जाऊगा, 20 डजन का किन्ना हो जाऊगा 375 गुना 20 अपने को ले आ गया 7500 रुपए दे टॉय की करता है, 7500 रुपए दे टॉय खरीदता है। हुन बेचदा किन्ने दा देखो, एक टॉय बेचदा है, एक टॉय बेचदा है 33 रुपए दा, एक टॉय बेचदा है 33 रुपए दा, तो 12 डजन मीन्स एक डजन किन्ने दा बेचूगा 33 गुना 12 रुपए दा, एक डजन किन्ने दा बेचूगा 12 टॉय, या फिर आप कह दिए एक डजन किन्ने दा हो गया 33 गुना 12 रुपए दा, तो 20 डजन दोस्तों किन्ने दा हो गया, 20 डजन किन्ने दा हो गया 33 गुना 12 गुना 20 ये अपने को ले आ जाऊगा गुना करके 7920, ये अपनी सीपी आ गई, ये अपनी की आ गई एसपी। हुन इस तो बाद देखो सेम अपने को ले प्रॉफिट लॉस पड़े है, कितना प्रॉफिट हो गया, प्रॉफिट हो गया माइनस करके 420 रुपए का, प्रॉफिट हो गया 420 रुपए का, तो प्रॉफिट परसेंट कितना आ जाऊगा 420 बटा 7500 गुना 100 आए आ जाऊगा अपने को ले 5.6% सी ऑप्शन। प्रॉफिट लॉस दे विच आपां ये चीज पढ़ी सी भी अपने को ले सीपी घट है एसपी ज्यादा, तो प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट परसेंट कटना फॉर्मूला प्रॉफिट बटा सीपी गुना 100। ऐसी दोस्तों 115 नंबर क्वेश्चन, नेक्स्ट करने हैं 116 नंबर क्वेश्चन दे, 116 नंबर क्वेश्चन देखो की कहता है, सुरेश कैन रो अ सर्टेन डिस्टेंस अपस्ट्रीम इन 9 आवर एंड डाउनस्ट्रीम द सेम डिस्टेंस इन 6 आवर, 6 घंटे च अपस्ट्रीम जाता है ते 9 घंटे च डाउनस्ट्रीम जाता है। देखो आपा पढ़िया सी बोट एंड स्ट्रीम, अपस्ट्रीम वेले स्पीड कितनी होंगी अपनी u माइनस v, डाउनस्ट्रीम वेले स्पीड कितनी होंगी अपनी u प्लस v, अपन स्पीड ऑफ करंट देती v दी वैल्यू देती 3 किलोमीटर पर आवर, अपने u पता करना है। हुन दोस्तों करना की है, डिस्टेंस दोहे केस च सेम है, डिस्टेंस ऑफ अपस्ट्रीम डिस्टेंस ऑफ डाउनस्ट्रीम दोहे केस च डिस्टेंस की है सेम है, जिन्ना डिस्टेंस ऑफ अपस्ट्रीम जांदा उन्ना ही वापस की आंदा है डाउनस्ट्रीम आंदा है, तो हम देखो इनू करना की है, डिस्टेंस दा फार्मूला की होंदा स्पीड गुना टाइम, डिस्टेंस दा फार्मूला की होंदा स्पीड गुना टाइम, अपस्ट्रीम वेले स्पीड कितनी होगी u माइनस v दी वैल्यू कितनी है 3, अपस्ट्रीम वेले टाइम कितना लगदा 9 आवर, एंड डाउनस्ट्रीम वेले स्पीड कितनी होगी u प्लस v u प्लस 3 इनटू टाइम कितना लगदा 6 आवर, इनू बस सॉल्व कर लांगे 9u माइनस 27 6u प्लस 18 तो अपने को ले 3u आ गया 45, u दी वैल्यू आ गई 15 किलोमीटर प्रति घंटा, ये अपने को ले की आ गया आंसर, 116 का आंसर की आ जाएगा डी ऑप्शन। तो आसी दोस्तों 116 नंबर क्वेश्चन, नेक्स्ट चलते 117 नंबर क्वेश्चन दे, 117 नंबर क्वेश्चन आप रेशियो टॉपिक दे विच पढ़िया सी, इनकम देती एक्सपेंडिचर देती, इनकम एक्सपेंडिचर देखो अपनी कमाई चो जे आप खर्चा घटा दिए तो अपने को आजूगा, अपनी कमाई चो जे खर्चा घटा दिए इनकम चो जे आप खर्चा घटा दिए अपनी की आजूगी सेविंग आजूगी, बस यही करना है। इनकम वाली रेशियो अपने को कितनी है 5:6, तो इन 5x 6x ले लेंगे, एक्सपेंडिचर वाली 3x 4x ले लेंगे, तो देखो दो इक्वेशन बन जाएंगे 5x - 3y, पहले की सेविंग 1800, इनकम चो खर्चा घटाता कितनी आ गई सेविंग, नेक्स्ट 6x - 4y इक्वल टू सेविंग कितनी आ गई अपने को 1600, दो इक्वेशन बन गया, हम इन्हें सोल्व कर लेंगे, लीनियर इक्वेशन है, इनू 3 नाल गुणा करांगे y नू बराबर बना लिए, इनू 4 नाल गुणा करांगे, ये सारा आप पढ़िया होया है, तो इनू गुणा कितनी bx - 12y ए आ गया अपने को 7200, 18x - 12y ए आ गया अपने को 16 32 4800, तब बीच 18x गए 2x ए अपने को खत्म ही हो जाएगा, ए आ गया अपने को 2400, x की वैल्यू आ गई अपने को दोस्तों 1200, x की वैल्यू 1200 आ गई, पता की करनी अपन ने इनकम हो बी, बी की इनकम अपने को कितनी है 6x, तो 6 × 1200 7200 रुपया अपनी की आ गई बी की कमाई आ गई, ए सी दोस्तों अपना 117 नंबर क्वेश्चन, एदे नाल दा क्वेश्चन आपां रेशियो दे विच सॉल्व कीता सी, नेक्स्ट आ गया 118 नंबर क्वेश्चन,
118 नंबर क्वेश्चन देखो की है, ए बी सी डैश डी डैश बी सी डैश डी डैश बी डैश सी डी ए। दोस्तों ये क्वेश्चन किमें करना होता है, काफी बच्चों को दिक्कत आती है। सब तो पहले टोटल गिनो किन्ने बनते हैं, देखो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16। हूँ जिमें 16 बन रहे हैं तो इन चार चार दे टोटे कर दे, यही जे 15 बन रहे होंगे तो या तो 5 5 के टोटे बनने या फिर 3 3 के टोटे बनने, मैक्सिमम चांस होंगे 3 3 के टोटे बनने। इदा आप जिम्मे 12 बन गए तो 3 3 के टोटे बनने, मैक्सिमम चांस होंगे या फिर 4 4 के टोटे बनने। इस तरीके नाल क्वेश्चन सोल्व होंगे, उमें सोचना होंगे हूँ जिम्मे इतने 16 बन रहे हैं तो 4 4 के टोटे कर दो, 4 4 के टोटे करके देखो किमें बन रहा है ए बी सी डी, फिर डी तो शुरू हो गया डी ए बी सी, फिर सी तो शुरू हो जाएगा सी डी ए बी, फिर बी तो शुरू हो जाएगा बी सी डी ए। तो आंसर की आ गया डी ए सी ए बी, जिथे खत्म हो रहा उथे ही दोबारा शुरू हो रहा ए बी सी डी, फिर डी तो शुरू हो गया डी ए बी सी, दोबारा रिपीट होगी डी तो ए बी सी, फिर सी तो शुरू होगी सी डी ए बी, फिर बी तो शुरू होगी बी सी डी ए। तो आ गया 118 नंबर क्वेश्चन। इस तरीके ना क्वेश्चन नु सॉल्व करना होता है, इसी 118 नंबर क्वेश्चन। नेक्स्ट लास्ट दो क्वेश्चन रह गए 119 ते 120। देखो 119 नंबर क्वेश्चन, एजिस का क्वेश्चन है, प्रेजेंट समीर ते आनंद की एज, समीर ते आनंद की एज प्रेजेंट एज देती अपने कोले 5:4, 3 साल बाद रेशो कितनी होगी 11:9। तो दोस्तों आपां इहनूं किवें कीता सी, प्रेजेंट एज है अपनी 5x 4x, 3 साल बाद दोहां दी 3 3 साल बाद जूगी किन्नी रेशो होगी 11:9। हुण इहनूं की करांगे क्रॉस मल्टीप्लाई कर लांगे, 9 × 5x + 3 11 × 4x + 3 तब 9 5 45x + 9 3 27 44x + 11 3 33 माइनस कर दो एक्स की वैल्यू आ जाएगी थोड़े को एक्स की वैल्यू आ गई 6, एक्स की वैल्यू आ गई 6। पूछी गया उन्हें आनंद की प्रेजेंट एज, आनंद की प्रेजेंट एज कितनी होगी 4 × 6 = 24 साल आंसर आ गया। आनंद की एज कितनी आ गई 6 × 24 साल। आसी दोस्तों 119 नंबर क्वेश्चन। एक लास्ट क्वेश्चन रह गया 120 नंबर क्वेश्चन है, 5:120 6:1। हूँ दोस्तों इस क्वेश्चन के कई बार काफी कंसैप्ट लगाते होंगे तो मेन होंगे अपने ऑप्शन देखनी है भी अपनी ऑप्शन किमें बनती है। इस दे विच इनू एनालॉगी कहते हैं, जिम्मे आप प्रैक्टिस भी करी सी, हूँ इनू करना किमें होंगे, ये बन की रहा 5 factorial, 5 factorial मतलब 5 × 4 × 3 × 2 × 1 अपने वाले कि बन जूगा 120। इन्ना कंसैप्ट से प्रैक्टिस है नहीं होगी होर कुछ नहीं, तो इदा ही अपने को बन जाऊगा 6 factorial, 6 × 5 × 4 × 3 × 2 × 1 कि आ गया अपने को 720 आ गया आंसर 720। तो आसी दोस्तों पहला मोक टेस्ट कंप्लीट रीजनिंग का सोल्यूशन 81 तो लैके 120 तक इस तरीके क्वेश्चन सोल्व करने आते हैं, थोड़ा 45-50 मिनट के सारी रीजनिंग कवर हो जूगी तो बिल्कुल एग्जैक्ट कवर होगी। पेपर के इन्ना ही लैवल आता जो तुम कहो पेपर के बहुत एक्सट्रा क्वेश्चन आते हैं या बहुत अलग आते हैं, नहीं थोड़ा वहम है, इदा ही क्वेश्चन आते हैं पेपर के, इन्हों जिन्हें 10 mock tests सोल्व करवावे चंगी तरह रिविजन हो जाएगी। जेडे टॉपिक के लगता भी मैं आह कंसैप्ट भूल रही हूँ वो वीडियोज़ दोबारा देखियो, वीडियोज़ दोबारा देख के तुम्हें फॉर्मूले याद आएंगे और प्रैक्टिस करियो, ये पेपर क्लीयर कर काफ़ी ज़्यादा हैल्प करूगी। तो दोस्तों इन्हें दसे मोक टेस्ट को चंगी तरह इसे तरीके सोल्व करना है, सारिया वीडियोज़ प्रोपर देखनिया ने, तो जेडे कंसैप्ट दिक्कत आ रही होगी उन्होंने दोबारा करना है, कोई डाउट आऊगा मैं कॉन्टैक्ट करके समझ लेना। थैंक यू सो मच।